पाकिस्तान न्यूज़ चैनल में खुश आमदीद। मज़ीद इस तरह की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। नाजरीन, आपको बताते चलें, आलमी अदारा सेहत ने भारत में तैयार होने वाले खांसी के शरबत को मुकम्मल तौर पर नाकिस करार दे दिया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक आलमी अदारा सेहत ने भारत में तैयार किए जाने वाले नाकिस खांसी के शरबत के लिए वार्निंग जारी करते हुए उज़्बेकिस्तान में भारतीय खांसी की दवा के इस्तेमाल पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी है। आपको बताते चलें, भारत का बना खांसी का शरबत पीने से उज़्बेकिस्तान में 18 से ज़्यादा बच्चे जाँ बाग हो चुके हैं। आलमी अदारा सेहत का कहना है कि भारत में तैयार करदा खांसी का शरबत गैर मियारी और क्वालिटी के म्यार पर पूरा नहीं उतरते। उज़्बेकिस्तान में खांसी की 2 इकसाम के गैर मामूली सिरप भारत में तैयार किए जाते हैं। भारत में तैयार होने वाले खांसी का शरबत पीने से दिसंबर 2022 में उज़्बेकिस्तान में 18 से ज़्यादा बच्चे जाँ बाग हुए और मुतअद्दिद बीमार हो गए।